हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। वेलकम टू द प्लेटफॉर्म। तो गाइस, जी एंड के लीगल सर्विस अथॉरिटी की एक और नोटिफिकेशन। काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे, क्वेश्चंस भी पूछ रहे थे क्या टाइपिंग टेस्ट होगा या कंप्यूटर टेस्ट होगा। तो बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कंप्यूटर टेस्ट नहीं है। मैंने इस पे ऑलरेडी एक नोटिफिकेशन शेयर किया था आपके साथ, जिसमें क्लियरली जेके लीगल सर्विस अथॉरिटी की तरफ से नोटिफिकेशन आया था। उसमें क्लियरली मेंशन था कि टाइपिंग टेस्ट होगा। आप लोगों को पता है पहले एक नोटिफिकेशन आया था जिसमें टाइपिंग टेस्ट नहीं है, लेकिन नहीं था। लेकिन बाद में एक और नोटिफिकेशन आया और उस मिस्टेक को जो है कुछ एरर आ गया तो उसमें उसको रेक्टिफाई किया और फिर टाइपिंग टेस्ट जो है इंक्लूड किया गया था इस एग्जामिनेशन में। जैसे हर एक जूनियर असिस्टेंट एग्जामिनेशन में होता है, वैसे इसमें भी टाइपिंग टेस्ट होगा। सो फाइनली इसकी डेट्स भी रिलीज हो गई है। जेके लीगल सर्विस अथॉरिटी की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी ये डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में एक और इम्पॉर्टेंट अपडेट आप सबके लिए है, जिनका भी इंटरव्यू या टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उनके लिए इम्पोर्टेंट अपडेट ये है कि इंटरव्यू का जो वेन्यू है जम्मू का, वो चेंज हो गया है। वो भी मैं इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। सो आप अपना इंटरव्यू देने से पहले प्लीज़ ये वीडियो देखें, ये नोटिफिकेशन ज़रूर चेक कीजिएगा, क्योंकि आपका वेन्यू शायद चेंज हो गया है। ये इसी वीडियो में आपको पता चलेगा। तो वीडियो के साथ बने रहिए, एंड तक वीडियो देख लीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिए इस नोटिफिकेशन को, क्योंकि ये सब तक पहुंचना चाहिए। बहुत सारे एप्लीकेंट्स इस चैनल पे जुड़े हुए हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि यहाँ पे उनको अपडेट मिल रही है जेके लीगल सर्विस अथॉरिटी की तरफ से। जो भी अपडेट आती है वो हम यहाँ पे शेयर करते हैं, इसीलिए मैं ये जो नोटिफिकेशंस आती हैं इसलिए बार बार शेयर करता हूँ। तो चलिए अब डायरेक्टली चलते हैं जेके लीगल सर्विस अथॉरिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और वहाँ पे चेक करते हैं ये नोटिफिकेशन क्या है। तो मैंने यहाँ पे गूगल क्रोम में मैंने इसको ओपन कर लिया है। ठीक है, तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे हम आ चुके हैं, और यहाँ पे जैसा आप पहला ही नोटिफिकेशन देख रहे हैं, कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट ऑफ शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट्स फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट। लेकिन इस नोटिफिकेशन से पहले आपको ये नोटिफिकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी देखना है। जो ये नोट्स लिखा है, नोट्स मोर, ये अगस्त 27 का है। इस पर आपको ज़रूर क्लिक करना है, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स है। इसीलिए मैं इसको एक बार क्लिक कर लेता हूँ। मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड किया है, तो ओपन कर लेते हैं इसको, क्योंकि ये नोट्स आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो ये मैं एक छोटा सा नोटिफिकेशन है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। द वेन्यू ऑफ, यहाँ पे देख लीजिए आप लोगों का वेन्यू यहाँ पे चेंज हुआ है। बहुत सारे जिनका जम्मू में शायद सेंटर पड़ रहा है, तो हम देखेंगे इसको। द वेन्यू ऑफ इंटरव्यू, हाँ विद रोल नंबर, ये रोल नंबर से है। ठीक है, रोल नंबर JA 01312। ठीक है, शेड्यूल फॉर 5 तारीख को आपका इंटरव्यू था एट श्रीनगर। इन परसुएंस टू दिस ऑफिस नोटिफिकेशन डेटेड शैल नाउ बी हेल्ड। अब आप देख लीजिए आपका कहाँ पे इंटरव्यू होगा। शैल नाउ बी हेल्ड एट JNK स्टेट जुडिशियल एकेडमी जम्मू। तो ये कब होगा, आपको 7 को ये इंटरव्यू होगा। देखिए ये पहले श्रीनगर में था। ठीक है, जेके लीगल का JNK यहाँ पे श्रीनगर में ये था पहले। ठीक है, एट श्रीनगर। ठीक है, अब इसको शिफ्ट किया गया है कहाँ पे, जम्मू में, यानी स्टेट जुडिशियल एकेडमी जम्मू में। और पहले 5 तारीख को था, अब ये आपका 7 तारीख को होगा। तो ये इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन था जो आपके साथ शेयर करना था। अब हम डायरेक्टली चलते हैं, जो हमारा आज का टॉपिक डिस्कस करना था वो ये था कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा या नहीं होगा। तो डेफिनेटली होगा, इसका नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ओपन कर लीजिए इसको एक बार और पढ़ लीजिए कि क्या दिया है इन्होंने। ठीक है, इन कंटिन्यूएशन और टू दिस ऑफिस नोटिफिकेशन 6 और 7 डेटेड 24 अगस्त, 25 अगस्त को दो नोटिफिकेशन आई थी। इट्स फॉर द इंफॉर्मेशन, जो आपका रिजल्ट आया था उसमें फिर एक और नोटिफिकेशन मैंने आपके साथ शेयर की थी जिसमें आपका इंटरव्यू डेट्स आई थी। ठीक है, तो इंटरव्यू डेट्स के साथ ही ये नोटिफिकेशन भी अटैच्ड होना चाहिए था, लेकिन इसको सेपरेटली रिलीज़ किया है इन्होंने। तो चलिए देख ही लेते हैं इसमें क्या दिया है। All the shortlisted candidates for the post of junior assistant pursuant to advertisement number, ये देखना नहीं है, computer based now,
दैट देयर, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, दैट देयर कंप्यूटर बेस्ड टाइप टेस्ट विल बी हेल्ड ऑन द डेट ऑफ इंटरव्यू। तो एक बात दिमाग में रख लीजिए, जब आप इंटरव्यू देने जाएंगे तो आपका टाइपिंग टेस्ट भी उसी दिन होगा, दैट इज 5 तारीख को। तो 5 तारीख को ही आपका जिसका भी 5 5 को 5th और 7th का जिसका भी इंटरव्यू होगा उसी दिन आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट भी होगा। तो ये बात आप अभी से ही जो है माइंड में रख लीजिए। कंप्यूटर टेस्ट विल बी हेल्ड ऑन द डेट ऑफ इंटरव्यू दैट इज 5th ऑफ सितंबर 5th ऑफ सितंबर 2021 फॉर कश्मीर डिवीजन वालों के लिए, ठीक है। और 7th ऑफ सितंबर जम्मू डिवीजन वालों के लिए ये जो है टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू दोनों होंगे, ठीक है। तो टाइपिंग टेस्ट एज वेल एज इंटरव्यू, फिर से मैं एक बार यहाँ पे बता दूँ आपको, टाइपिंग टेस्ट आपका जम्मू डिवीजन का 7th को होगा, ठीक है, 7th को, और इसके साथ ही आपका टाइपिंग टेस्ट भी होगा। और श्रीनगर वालों के लिए 5th को होगा और उसी दिन टाइपिंग टेस्ट भी होगा। तो यहाँ पे एक और नोटिफिकेशन जो मैंने आपके साथ ऑलरेडी पहले नोटिफिकेशन जो शेयर की थी, ये बेसिकली वही है। तो फर्दर द वेन्यू ऑफ टाइप टेस्ट शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट जो जम्मू डिवीजन के आए थे, ठीक है, शल नाउ बी J&K। तो जो आपका पहले वेन्यू था इसमें वो था जम्मू डिवीजन के लिए, तो अब इसमें J&K जो स्टेट लीगल एकेडमी है ना जम्मू में, वहाँ पे होगा। इंस्टेड पहले जेके लीगल सर्विस अथॉरिटी की तरफ से था, सॉरी जेके लीगल सर्विस अथॉरिटी का जो एक कॉम्प्लेक्स है JDA कॉम्प्लेक्स, ठीक है, वहाँ पे था। लेकिन अब इसको डायरेक्टली कहाँ किया गया है, शिफ्ट एकेडमी, हाँ, स्टेट जुडिशल एकेडमी जम्मू में, ठीक है। तो इस बात को भी, इस एड्रेस को नोट डाउन कर लीजिए अभी से, क्योंकि कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये चीज़ आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। आपका एग्ज़ाम जो पहले होना था वो था J&K स्टेट जुडिशल एकेडमी में, अब होगा। और उससे पहले जो आपका आया था वेन्यू वो था J&K लीगल सर्विसेज अथॉरिटी जम्मू कॉम्प्लेक्स जो था वहाँ पे, लेकिन अब ये चेंज हो गया है, ठीक है। तो इस नोटिफिकेशन को एक दो बार पढ़ लीजिए, कोई चीज़ कन्फ्यूजन अगर आपको अभी भी रह रहा है, मैंने क्लियरली आपको सारी चीज़ें समझा दी हैं, ठीक है। आपका टाइपिंग टेस्ट डेफिनेटली होगा और उसी दिन होगा जिस दिन आपका इंटरव्यू है। और आपका यहाँ पे सेंटर भी चेंज हो गया, तो इस चीज़ को भी आप एक बार देख लीजिएगा। तो ये इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन था, इंपॉर्टेंट अपडेट था आप सबके लिए, जो मुझे आपके साथ शेयर करना था। अगर आप इसका PDF चाहते हैं तो डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे ऑलरेडी ये चीज़ें अवेलेबल है, मैंने उसको ऑलरेडी वहाँ पे अपलोड कर दिया है, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बेस्ट ऑफ लक। चैनल के साथ बने रहिए अपडेट्स के लिए। थैंक यू सो मच।